अगर आपके मन में हमेशा यह सवाल उठता रहता है कि जब अवकाश में ऑक्सीजन है ही नहीं तो अवकाशयान का इंजन अवकाश में कैसे चलता है, क्योंकि बिना ऑक्सीजन दुनिया का कोई भी इंजन नहीं चल सकता। तो यह वीडियो देखिए, आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। जब अवकाशयान पृथ्वी की ऑर्बिट यानी कक्षा को छोड़कर दूसरे ग्रह की ओर बढ़ता है, तब उसका इंजन चालू किया जाता है ताकि उसकी स्पीड में बढ़ोतरी की जाए। इंजन में होता है प्रोपेलेंट यानी ईंधन, और अवकाशयान के ईंधन में दो महत्वपूर्ण चीज होती है, और वो है फ्यूल और ऑक्सीडाइजर। फ्यूल और ऑक्सीडाइजर को रॉकेट के इग्निशन चैम्बर में भेजकर इग्नाइट पिन से उसमें एक ब्लास्ट किया जाता है, और इस ब्लास्ट में उत्पन्न होती है बहुत सारी गैस, और यह गैस प्रचंड गति से अवकाशयान के इंजन के बाहर निकलती है। इससे अवकाशयान आगे बढ़ता है। ऑक्सीडाइजर एक ऐसा केमिकल होता है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है, क्योंकि वह केमिकल प्रोसेस से तैयार किया जाता है। ऑक्सीडाइजर जब जलता है तो ऑक्सीजन मुक्त होता है। ऑक्सीडाइजर घन यानी ठोस भी हो सकता है और प्रवाही भी हो सकता है। दरअसल रॉकेट में दो प्रकार के ईंधन का उपयोग होता है। पहला है हाइपरगोलिक प्रोपेलेंट और दूसरा क्रायोजेनिक प्रोपेलेंट। जब रॉकेट युग की शुरुआत हुई तब अवकाश में रॉकेट भेजने के लिए हाइपरगोलिक ईंधन का उपयोग होता था, जिसमें फ्यूल के तौर पर डाइनाइट्रोजन टेट्रोक्साइड और ऑक्सीडाइजर के लिए हाइड्रोजन का उपयोग होता था। लेकिन हाइपरगोलिक ईंधन के साथ एक समस्या थी। हाइपरगोलिक ईंधन क्रायोजेनिक के मुकाबले वजन में भारी थे, इसीलिए उसे अवकाश में ज्यादा मात्रा में ले जाना पड़ता था और रॉकेट के ईंधन की लागत बढ़ जाती थी। इसीलिए साइंटिस्टों ने मिलकर क्रायोजेनिक प्रकार के ईंधन की खोज की, जो वजन में हल्के थे और ज्यादा ऊर्जा पैदा करते थे। क्रायोजेनिक प्रकार के ईंधन में फ्यूल के तौर पर लिक्विड हाइड्रोजन और ऑक्सीडाइजर के लिए लिक्विड ऑक्सीजन का उपयोग होता है। अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा भी आजकल इसका ही उपयोग करती है।